whatever solution, solution. Comes, whatever solution comes up. Purchase karo ya kuch bhi karo. Flat ke andar power chahiye. A feasible solution, a feasible solution which is acceptable to all, which is acceptable to all. Right, sir? Yes, yes. Please correct me if I'm wrong. Yeah, yeah. So let us thanks again. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. And thank you all guys who have supported us. Thank you very much. We love you. 14th, light was not there, so I have communicated to him. Dear sir, from last night power supply is not available. May I know the reason of the same? This was my communication. Till time power supply is not resumed. No answer. Second day, till power supply is not resumed. And second day he has sent me the some photographs. These photographs. Ye group pe bheja hai sabko. Problem at IVY state breaker substation SS2. I don't know this technology, but it is there. Substation SS2 is substation. Yes, sir. Third, today third day without light. This was the commission to him. So moisture in side breaker. Yes, we are trying our best. My question, who is responsible? Yeah. Manufacturing fault. He is saying manufacturing fault. So this commission I have shared with everyone. And even Milind sir, yeah. Rajesh Patil sir, Karandeekar sir, Ravi sir, everyone I have shared this particularly. Manufacturing fault means cable fault. नहीं मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट हमें समझना पड़ेगा ब्रेकर का ब्रेकर ब्रेकर का कुछ भी हो सकता है इलेक्ट्रिक मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट हो सकता है हां ब्रेकर का जो है जो कि हर दो आपकी ग्रिड की प्रॉब्लम हो सकती है सर ये मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट किस चीज को रिफर कर रहे हैं आपको अगर कुछ बता सके हमको तो बेसिकली आई एम नॉट अ इलेक्ट्रिकल इंजीनियर ठीक है गाइड मिस्टर बंडल का कुछ बोल दैट्स वेरी नाउ दैट्स वेरी नाउ ही विल बी हियर वी विल हियर फ्रॉम डायरेक्टली फ्रॉम मिस्टर भुजबल हु हैज रिटन दिस व्हाट डज दैट मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट रिफर्स टू एक उसमें ऐसा चीज है जो सारे केबल इसका मेक एंड ट्रांसफार्मर रिंग मेन यूनिट ये सारे अब क्या जो इंस्टॉल किया है वो MSEDCL अप्रूव्ड टेस्टेड एंड ओके करने के बाद ही हमने इसको इंस्टॉल किया है बेसिकली क्योंकि MSEDCL का ये जो इतनी 8-8.5 किलोमीटर की केबल ले किया है वो उसका मेक पॉलीकैप की केबल है वो उन्होंने टेस्ट करने के बाद ही हमने एक एक जो ड्रम आता है उसके वो चेक करने के बाद ही हमने इंस्टॉल किया है ले किया है उसके बाद इंस्टॉल किया है ट्रांसफॉर्मर का वही है रिंग मेन यूनिट का वही है तो अकॉर्डिंगली हमने कोई हमारे दिमाग से कुछ लगाया और किया ऐसा कुछ नहीं है सब स्टैंडर्ड वगैरह नहीं है MSEDCL अप्रूव्ड टेस्टेड एंड ओके करने के बाद उनका टेस्ट सर्टिफिकेट लिया और उसके बाद इंस्पेक्ट किया मतलब यहाँ इंस्टॉल किया उसके बाद उन्होंने इंस्पेक्ट किया उसका सर्टिफिकेट दिया और उसके बाद हमारे वर्क कंप्लीशन रिपोर्ट के बाद हमें मीटर इंस्टॉल हो गए दिस इज नॉर्मल प्रोसीजर जस्ट वन रिक्वेस्ट it was with also Swapnil Tipnis. You know Swapnil Tipnis who is? Federation. RFMS? Yeah. RFMS? Federation. So, when the installation work was completed, it was as per the requirement and supervision of MSEDCL officials, including Mr. Bhujbal. We have got certification signed by the MSEDCL heads, including Mr. Bhujbal. So, I deny your statement of an manufacturing fault. This is just an incident which was happened as a part of wear and tear. We will also have a meeting with consultants once this is rectified in order to avoid such incidents in future. So please just for small amount of rain, means I have communicated, the system trips and this is happening from last 4.5 years. Then question comes in mind about the durability of the system. So no reply. Reply there? Yes. Yeah. Sir, I will take this up in the meeting with consultants. We'll update you once our meeting is done after Thursday. So today is Saturday.
थर्सडे हो गया ना, थर्सडे कौन सा कमिंग थर्सडे, ओके कमिंग थर्सडे फ्यूचर अब तो देख रहे हैं। तब तक आपने क्या बगैर इसके रहो जब कैंडल लाइट डिनर फैमिली लाइफ यस्टरडे कम्युनिकेशन बाय सपने सो फ्री फ्रॉम गैजेट लाइफ एंजॉय द फैमिली लाइफ फैमिली कांट ट्रू ट्रू फैमिली Just one quick question. Sir, you just rightly said that it's approved by MSEDCL. So can you share the name of a vendor who have supplied to you and name of a company for which is the, which who has supplied the material to and which company you have used for the material, basically. Yeah. So that we can check about the reviews, whether we are facing the problem, it's a generic problem or some company are supposed to be bad but still active in the market. And the second question is about the load, like how much we have sale with us, including the load that we are going to sell. Because if you're saying like, okay, these are only 1,000 families, but instead we are giving to 5,000 families. Then definitely you might get the approval, but it is not going to survive. Because it's very easy, cable market is very big. There are a lot of suppliers because copper is a very good material to be cheated upon. Okay. A single mm can matter to a big project. Any questions coming up? Anybody coming has any questions? आपकी question पे जवाब मिल गया, मिलने वाला है वो data. हाँ, वो data मिलेगा. Sir, what was the load applied for and what is the actual load now? Correct. I will give this information also. कोई एक आदमी कोई load का मेरा question. At this moment, I have no data. I am not aware of that. Basically, I am a civil engineer. I am not an electrical engineer. But for your this question, definitely I will let you know. I will give you answer. Sir, we know that. Sir, please don't embarrass us to say your qualification. We know that you are quite senior because we are telling our question, expecting that whether you source it from 10 people or because yeah, definitely. But yeah, it would be concerned people will get that data and share with you. Right. Simple. Yeah. Sir, since you are the chief of this project. You should be knowing the load factor. No. There are electrical department, separate department. I know. So, who had sorry. But for everything, you are responsible since you are the chief of the project. Yeah, but for electrical information, I am not much aware of that. Sorry, I would like to support you. At least we can expect the document. Yeah, definitely. No, what is it? You delegate the responsibility. You have to document it. Your delegation is big. But the company that is on top, it will also be on top of the electrical. They don't know how much load is in 4 years. I can give it. It's less. This is their request. I can give information, but at this moment, no. I'm not aware of that. I don't want right now. Definitely, I will share with you. Okay, this information will be shared. Who, okay. What is the load factor and what is the assumption load? Questions so that we can summarize and send it. So what is it? You are giving it. It's a lot. ओके चालू काम हाँ दूसरा हाँ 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 बोला अपन ट्रैक्टर को बायपास करो ट्रैक्टर पर दुरुस्त की संख्या साथी के वहाँ शटडाउन क्या वाला है हाँ ओके शटडाउन क्या वाला है नहीं आता है सर्किट मध्यंतरी आम्हाला आता गेला 4.5 वर्षापासून पहिल्यांदा एक तर आम्हाला सांगत होते की बा केबलचा फॉल्ट आहे केबल फॉल्ट हां आणि मग हा पार्ट ऍक्च्युअली हा पार्ट एमएसएबीचा पार्ट आहे का म्हणजे जी आता आम्ही जे यूज करतो त्या पब्लिकचा पार्ट आहे कन्स्ट्रक्शन वाल्यांचा पार्ट आहे हे जे मेंटेनन्स करायचं आहे हे कोणाकडे हो बरोबर आहे बरोबर आहे एक्झॅक्टली ओके ओके पण साहेब याच्या अगोदर असं झालेलं आहे की जे एस टी सी फ्यूज जातात
HTC fuse. तो हे HTC fuse गेल्यानंतर ते आमच्या मेंटेनन्स त्या याच्यामधून आम्हाला चार्ज केले गेलेलं आहे. HTC fuse हो हो हा विषय कसं आहे की तो कॉस्ट कॅटर असतो हां आणि ते नाही तो आमच्या मेंटेनन्स मधून आणि आम्हाला सांगितलं गेलं की इट्स अ पार्ट ऑफ मेंटेनन्स आणि इट हॅज टू बी बॉर्न बाय द म्हणजे हां कस्टमर्स म्हणजे आमच्या मेंटेनन्स मधून तो पैसा वसूल केला गेलेला आहे आणि परस्पर बिल टाकले गेले त्याचे. नाही पण हँड ओव्हर तुमच्याकडे झालेलं आहे असं म्हणजे तेच कन्फ्युजन आहे आम्हाला लोकांना की बिल्डरचं आणि एमएससीबीचं याच्यात बिल्ड एमएससीबीचा पार्ट आणि बिल्डरचा पार्ट काय आहे ज्याच्यामध्ये कस्टमर हा आता सध्या म्हणजे त्याला प्रॉब्लेम येतात तर याच्यामध्ये नेमका रोल कोणाचा काय आहे आणि हे काय जर क्लिअर झालं तर दॅट विल बी बेटर. नाही ते तुमचा रोल तुमचा रोल ठीक आहे पण आम्हाला असं सांगितलं जाते की आता हे एमएसएबीचा पार्ट आहे पण आम्ही त्यांना सपोर्ट करतोय मग आता तुमच्यामधलं आणि त्यांच्या बिल्डरमधलं ऍग्रीमेंट जे काय आहे ते जर आम्हाला एकदा कळलं म्हणजे ते जर क्लिअर असेल हां तोपर्यंत आता आम्हाला ओके मंगळवार नंतर क्लिअर होईल मग त्याच्यामध्ये आम्ही पण आमचे जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आहेत ते सहभागी होऊ शक म्हणजे झालं तर बरं राहील माझ्यामध्ये. ओके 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 हां मग ठीक आहे त्याचं एक मिनिट्स ऑफ मीटिंग बनतील. हां बर 7875 ओके थँक्यू साहेब. मग मी प्राध्यापक वाणी वुमन होम्स अँड प्रायमरी अपार्टमेंटचा प्रेसिडेंट बोलतोय आणि हां तुम्ही आता येऊ शकता कारण आमचे बघा सगळे सोसायटी ओके नाही या संदर्भात एक साहेब मी मध्ये कमिशन केलेलं आहे 15-20 दिवसापूर्वी मुंबईच्या मुंबईला एक मेल टाकलेला आहे त्यांचं मला उत्तर पण आलं होतं पण उत्तर असं 8-10 दिवसानंतर मिळालं की बस सर तुमचा पॉवर सप्लाय सुरू झाला का तर तुमचा जर मेल मिळाला तर मी तुम्हाला सगळं कमिशन करू शकतो पाठवू शकतो म्हणजे जी आपली यंत्रणा आहे इवन आम्ही ऑनलाईन कंप्लेंट जेव्हा करतो कन्झ्युमर नंबर घेऊन तर तेव्हा असं म्हणतं की बा तुमचं डिटेल्स आमच्याकडे अवेलेबलच नाही आहे असं पण होतं. ओके ठीक आहे थँक्यू. अभी उनका कहना ये है कि अगर कोई फॉल्ट होता है आवाज आता है तो अपने जो भी जिसको सुनाई देता है तो पहले अपनी ड्यूटी अपने सुपरवाइजर की या अपने सिक्योरिटी गार्ड की कि वो ये नंबर पे उनको इन्फॉर्म करें कि जो तो उससे सुविधा होगी उनको फॉल्ट कहाँ है कैसे हुआ है तो वो डिटेक्ट कर सकते हैं उसमें से. उनका कहना अभी ट्यूजडे को जो मीटिंग है हाँ। उसमें अपनी सारे रिप्रेजेंटेटिव रहेंगे. आज सुबह में उनके साथ 2 घंटा था उससे बात हो गई उन्होंने बोला कि मैं मेरा एग्रीमेंट से बिल्डर का रोल क्या है और हमारा एमएससीबी का रोल क्या है उसको डिफाइन करेंगे और अकॉर्डिंगली जॉइंटली वी विल इम्प्लीमेंट दैट एक्शन प्लान.
ऐसा उनका सुबह का कहना था, मैं दो घंटा उनके साथ था, तो उन्होंने मंडे को हमें शाम को बुलाया है, ट्यूजडे हमारी मीटिंग होने वाली है, उसके बाद मालूम पड़ेगा कि कैसे एक्शन प्लान करना है और क्या क्या आज के एक डेढ़ साल में जितने सारे फॉल्ट हो गए उसके रीजन क्या है, उसका एनालिसिस करके वो उसके बारे में एक्शन प्लान बना के देने वाले। एक सवाल है, एक सवाल है, क्या आपके साथ वो इलेक्ट्रिकल इंचार्ज भी थे जो आप मीटिंग में गए उनके साथ दो घंटे पहले, जो दो घंटे मीटिंग हुई उसमें थे वो आपके साथ? इलेक्ट्रिकल कंसल्टेंट नहीं थे बिकॉज ही इज आउट ऑफ टाउन, लेकिन मेरे साथ मेरा इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रैक्टर, मेरा लाइजनिंग का आदमी और मैं, हम तीनों ये डामसे साहब को मिलने के लिए गए थे, ही इज एग्जीक्यूटिव इंजीनियर फॉर दिस मुंशी जोन। ओके, तो उनसे मेरी दो घंटा मुलाकात हो गई, मीटिंग हो गई, मैंने उनको क्लियर कट किया कि जो एग्रीमेंट हुआ है 5 साल मेंटेन करने का, उसमें डेवलपर का रोल क्या है और एमएससीबी का रोल डिफाइन नहीं होता। तो उन्होंने बोला कि मैं स्टडी करके मंडे को शाम को आपको बुलाता हूँ और आपको बोलता हूँ। ये डॉक्यूमेंट ये कहना है, आई हैव गॉन थ्रू द डॉक्यूमेंट ऑफ एमएससीबी एंड बिल्डर, बट इट डज नॉट मीन कि किसने क्या करना है, किसका क्या रोल है, क्योंकि आई हैव गॉन थ्रू दैट डॉक्यूमेंट, क्योंकि जो एसटीसी के जो खर्चा जो मैंने अभी बात किया तो वो सारे मेंटेनेंस में डाला गया है जब अपनी साइनिंग अथॉरिटी नहीं थी, तो उसके लिए भी मेरा मेल है कि हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, फिर भी उसका देर इज नो आंसर। और इसके लिए मैंने एग्रीमेंट मांगा था, इन्होंने दिया भी था मुझे पास, लेकिन उसमें कोई मीनिंग निकालता नहीं है कि किसने क्या करना है, स्पेसिफिक दिखता नहीं कि डेवलपर का रोल क्या है और एबीसीबी ने क्या करना है, वो दिखता नहीं उसमें। सर, तो मैंने उनको रिक्वेस्ट किया आज कि ये डिफाइन होना बहुत जरूरी है। मेरा ख्याल से ये पहले टाइप का एग्रीमेंट, पहला एग्रीमेंट नहीं है और आखिरी भी नहीं है कि जो एग्रीमेंट है आपके उनका कोई मीनिंग निकलता नहीं है। आरएफएमएस को आपने ग्लोबल परमिशन दे दी कुछ करने की, उसमें कहीं कुछ निकलता नहीं है। इसी तरह आपने एमएससीबी के साथ एग्रीमेंट किया हुआ है जिसका कोई मीनिंगफुल नहीं है। नहीं, मैंने नहीं किया, एमएससीबी का फॉर्मेट रहता है, मेरा एग्रीमेंट नहीं है, एमएससीबी का एग्रीमेंट मैंने, हमने साइन किया है, स्टैंडर्ड है। सर, तब एग्रीमेंट कर रहे थे तब सर हमने चेक नहीं किया ये सब चीजें। नहीं, अभी वो मेरा नहीं, आपने ये मतलब आपकी जो टीम है मतलब इनडायरेक्टली केपीडीएल की टीम ने साइन किया है, लेकिन अभी हमने उनको ऐसा डिमांड किया है कि हमें ये डिफाइन करके चाहिए, तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है। क्वेश्चन इज वो देते नहीं, क्वेश्चन कमिंग अप, वो क्या बोलते हैं, सारा का सारा डेवलपर ने करना है। द क्वेश्चन इज जब आपने साइन किया था उस समय आपने क्या सोच के, क्या समझ के साइन किया था, व्हाट वाज द पर्पस? गवर्नमेंट अथॉरिटी का स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, वो बोलते हैं इसी फॉर्मेट में आपको सारे हमारा स्टैंडर्ड फॉर्मेट्स के आपको करना पड़ेगा। अभी भी उनका कहना है कि आपको ही करना है, लेकिन मैंने उनको आज बोला कि ये आप बोलते हैं लेकिन फिर भी उसमें डिफाइन होना चाहिए करोला का रोल क्या है एज अ डेवलपर और एमएससीबी का रोल क्या है। उन्होंने बोला कि मंडे शाम को या ट्यूजडे मॉर्निंग आई विल लेट यू नो। सुन लो पूरी बात, सुन लो। हाँ, मृदुल एज अ क्वेश्चन, तो ये साइनिंग कब हुई थी, कल ही हुई क्या साइनिंग? Since when this document is signed? 5 साल पहले रहेगी वो, 4 साल पहले, पता नहीं। थोड़ा लेट नहीं हो गया ये फिगर आउट करने की आपको ये रिस्पॉन्स? नहीं नहीं, हम नहीं नहीं, आज का आज उनको मिलने के बाद मालूम पड़ा, लेकिन फिर भी उसके पहले मांगा था, वो बोलते दिस इज स्टैंडर्ड प्रैक्टिस। कल भी रामसे साहब आए थे इधर, मुझे पता है, उन्होंने स्टेट पे किसी ने वीडियो शूटिंग लिया, उन्होंने स्टेट पे बोल दिया कि सारी की सारी जिम्मेदारी 5 साल के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी डेवलपर की है। ये पॉइंट पकड़ के मैं आज उनके पास गया था, ये पॉइंट पकड़ के। ओके गाइस, हम लोग हम डाइवर्ट हो रहे हैं क्या? आप लोग अपने साइड करते रहो, जब मतलब 5 साल बाद एक मिनट, सर, ये बात तो तय है कि समस्या है, मानते हो आप? अब इसका समाधान पे बात करें अपन। ये मीटिंग आप करते रहना, रिस्पॉन्सिबिलिटी आप बांटते रहना, अभी समाधान की बात करते हैं अपन। सॉल्यूशन इन पार्ट, ये जो इशू आ रहा है कि हर सीजन में 4 दिन का ब्रेकआउट होता है, अभी तीन दिन में जो लाइट नहीं चल रहा का एनालिसिस। हां निशांत, तुम बोलो अभी कौन से दिन क्या क्या होगा। हमने एक एनालिसिस से पहले और एक बात सर, ये है कि 4 दिन से लाइट है, 3 दिन तक तो लोगों को ये लग रहा था कि लाइट एमएससीबी के वालों की तरफ से है नहीं, तो सारे लोग तो तब तक 3 दिन तक शांत बैठे थे, ना हमें आपके पास से कोई मेल आया, ना हमें आप लोगों ने ये बोला कि हमने ये एफर्ट किया, हमने वो किया है, हमने ऐसा कर रहे, हम दिन रात काम कर रहे हैं। हमारा कहना ये है कि हमने भी अप्रिशिएट किया रहता उस चीज को, लेकिन हमें पता तो चले कि आप लोग काम कर रहे हो, हमें पता ही नहीं है कोई काम हुआ है, ना हमें कोई कम्युनिकेशन है, ना कुछ किसी के पास कम्युनिकेशन नहीं है बिल्डर की तरफ से कि भाई हमारे इधर फॉल्ट हुई है और हम कुछ काम कर रहे हैं। अगर एग्रीमेंट क्लियर नहीं था कि किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किसने सॉल्व करना चाहिए, तो सर हम लोग जब भी आते हैं तो फिर आपने ऐसा बोल दिया कि ये एमएससीडीएल का प्रॉब्लम है।
चलो हम एग्रीमेंट क्लियर ही नहीं है, चलो हम ये मानते हैं कि आप दोनों के बीच में अग्रीमेंट नहीं है, लेकिन यार लेकिन ये तो है कि आपको एटलीस्ट ये तो पता है ना कि ये तो हमारे रेसिडेंट है, एटलीस्ट इन्हें तो कम्युनिकेट कर दिया गया। उसमें तो तीन दिन तक यही लग रहा था कि एमएससीबी की तरफ से KPTL कोरोला और एमएससीबी का क्या एग्रीमेंट है, who is responsible, in what passages it is written, passage number 2 or 4, no, we are not concerned. हमारी प्रॉब्लम ये है कि चार दिन से लाइट नहीं आ रही है, आज के बाद, अब से, टुडे, नाउ, अब से, टाइम बताओ, तीन, चार बजे के बाद से, क्या सोल्यूशन है इसका लॉन्ग टर्म? लॉन्ग टर्म, क्योंकि हमने 1.5 लाख रुपए ईच दिए फॉर एमएससीबी का। यस, का सॉल्यूशन में मेरे कंसल्टेंट मंडे आने के बाद मंडे एंड ऑफ द डे this solution, एक बात, एक सेंटेंस में बात बोलो, दिस सोल्यूशन इज नॉट एक्सेप्टेबल। आधे घंटे पहले क्या दिया गया था, आप क्या बोल रहे हो? डीजी यहाँ तक आ जाना चाहिए था, अभी 2 बजे लिखा हुआ है यार सर, हमने कर रखा है आपके घंटे में, आपकी सब्सटेंस में, नहीं नहीं आपके एब्सेंस में हमने लिबर्टी ली थी, आपकी एब्सेंस में हमने लिबर्टी ली थी गावड़े जी के साथ डिस्कस करने की, और उसमें जो पॉइंट कंक्लूड हुए थे मैं आपको बता देता हूँ कि दिस इज व्हाट, दिस इज व्हाट वी हैव कंक्लूडेड। पावर बैक जो भी इलेक्ट्रिकल इंचार्ज थे यहाँ पे, जो भी वो सजेस्ट कर रहे थे, उनका सजेशन था कि पावर बैकअप बाय प्रोवाइडिंग कनेक्शन फ्रॉम वाघोली बैक फिटिंग, जो भी आप बैकअप देते हैं उसका एक्सपेक्टेड टाइम ऑफ 1 आवर दिया गया था, रिफर टू पॉइंट नंबर 4 इन दिस सोल्यूशन। पॉइंट नंबर 4 है प्रोविजन फॉर परमानेंट पावर बैकअप फॉर परचेजिंग बाय परचेजिंग रेंटिंग डीजी फॉर ईच सोसाइटी, दिस कॉस्ट शुड बी बॉर्न बाय केपीडीएल, दैट मींस फ्यूअल एंड मेंटेनेंस। नंबर 5 उसमें नंबर 2 पे है पॉइंट, डीजल एक्सपेंसेस फॉर ईच सोसाइटी फॉर लास्ट 4 डेज विल हैव टू बी बॉर्न बाय केपीडीएल। नंबर 3, केपीडीएल कैन नॉट डिडक्ट दिस एक्सपेंस फॉर पॉइंट नंबर 2 एंड 4 फ्रॉम फेडरेशन और सोसाइटीज अकाउंट। नंबर 5, पेनल्टी क्लॉज 4 times of actual expenses on any slippage of breakage of SLA of above 4, all above 4 points. SLA is 1 hour. अगर 1 hour से ज्यादा कभी भी इलेक्ट्रिसिटी जाती है तो that is the responsibility of the KPDL to give backup and whatever the maintenance, fuel plus maintenance. This is the solution. This is the solution the residents have agreed on. Now we want this in writing on confirmation on your letterhead with proper stamp and a confirmation email from customer care of KPDL. Because the reason being we have given money for exclusive power feeder which was your unique selling point and now we are saying that is actually costing us much more. Same way for water, no? Nobody is going to leave this premises now. Including these guys. Whatever we have paid for MSEB charges, we want the... Dead lock. Yes, sir, not only MSEB, we have exclusive power feeder both the same way. Yeah. We want the breakup of that also. No, we need that breakup. Dead lock breakup. क्योंकि मीटर के लिए सिर्फ 2000 का खर्चा आता है, हमने 1.5 लाख रुपए पे किया उसके लिए। और भी वो यहाँ पे उसके बाद जो पॉइंट्स हम लोगों ने डिस्कस किए हैं वो नोट किए हैं, तो जैसे कॉन्ट्रैक्ट की कॉपी देनी है आपको, जो आपका टाइम प्रोवाइडिंग है, तो ये चीज 4-5 पॉइंट जो है हमको आपके सिग्नेचर से जो भी अथराइज है उसको प्रॉपरली साइन करके प्रॉपरली स्टैम्प करके लेटर हेड पे या जिस तरह से भी। सुना यार, 4 दिन से लाइट नहीं है,
फेडरेशन जो है हमारी जो फेडरेशन रन करती है वो जो मैनेजमेंट फीस जो हमसे लेते हैं उसके लिए आज तक वो किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल और अकाउंटेबिलिटी है व्हेन दे कैन नॉट सेंड अ सिंगल मेल क्या करें पेनल्टी उन्होंने जितने भी अबे उन्होंने जितने भी मैनेजमेंट फीस ली है आज तक वो सारे रिफंड होने चाहिए बिकॉज दे आर जस्ट नॉट अकाउंटेबल अगर वो बिल नहीं भेज सकते तो क्या चीज की मैनेजमेंट फीस लेके बैठे हैं उनके लिए अपने नो तो इफ यू आर पार्ट ऑफ देम यू शुड टेक रिस्पांसिबिलिटी अरे मैं आपको जवाब देंगी नहीं अरे मैं सीधे उनको अकाउंटेबल नहीं नहीं सर सिंपल सी भाई एकदम सिंपल सी बात है ये फेडरेशन के हेड है इनको जवाब देना अभी का भी है फेडरेशन क्या सोचा नहीं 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 चले और इस रूम से कोई नहीं जाएगा We are not moving out. Nobody leave. We are not leaving these premises without a proper solution and this letter signed. अरे उसको 15 मिनट स्पीड हो गया लाइट आके लाइट गिले पर जो प्रपोजल हमने रखा है जो एक्सेप्टेबल अगर सबको आपको है तो ही आगे बढ़ेंगे अदरवाइज नहीं तो नहीं होगा ये थोड़ा सा बैकअप नहीं चाहिए क्योंकि वी वांट अ प्रैक्टिकल सॉल्यूशन अगर सॉल्यूशन नहीं निकलेगा तो आपको भी कुछ नहीं मिलेगा सबको सबका लॉस में रहेगा तो अभी एक एक्शन प्लान ऐसा हमने सोचा है कि इमीडिएट देयर विल बी अ जनरेटर सोल्यूशन ये निकल रहा है म्यूचुअली अंडरस्टैंडिंग में कि हर एक सेक्टर के लिए एक डीजी सेट अभी रेंट पे आ जाएगा जो 8-15 दिन रहेंगे यहाँ से जहाँ पावर इलेक्ट्रिसिटी फेल्योर रहेगा उसके लिए जनसेट यूज करेंगे और मंडे एंड ऑफ द डे मेरा कंसल्टेंट और सीनियर मैनेजमेंट से मेरी बात होके जनसेट के बारे में और अपना ये जो प्रॉब्लम 4 दिन आप लोग फेस कर रहे हैं परचेस के बारे में और उसके बारे में जो कुछ सोल्यूशन निकलेगा वो मैं मेरे कंसल्टेंट के साथ आपके कमिटी मेंबर्स के कुछ 8 या 10 लोगों के साथ यहाँ मीटिंग हो जाएगी और उनको डिस्कस करके उनसे डिस्कस करने के बाद ये सोल्यूशन ट्यूजडे एंड ऑफ द डे आप लोगों को मिल जाएगा ऐसा हमने डिसाइड किया है म्यूचुअली एग्रीड किया है और वैसा मैं आपको लेटर पे ये लिख के देने वाला हूँ अभी नहीं आप... मेल करूंगा इसके ये लेटर पे भी लिख के दूंगा रेंट का जो भी कॉस्ट है या जो नए रेंटेड इक्विपमेंट का जो भी कॉस्ट है वो दैट कॉस्ट विल बी बॉर्न बाई करोला रेंट वाली जो मशीन है वो आ जाएगी उसमें एक ही इशू है अभी बोलेंगे सर इमीडिएटली आ जाएगी ना तो कल सुबह आ जाएगी उसमें एक ही इशू है कि हाउ यू आर गोइंग टू सप्लाई द फ्लैट नहीं वो सब कंसल्टेंट के बात करनी पड़ेगी ठीक है उसके लिए तो टाइम लगेगा मुझे क्योंकि जैसे भी आप रहेंगे रेंट पर रहेंगे लास्ट पॉइंट अबाउट द मैनेजमेंट पे 4 दिन हमने सफर किया जिसमें मैंने फेडरेशन के तरफ से कोई मेल नहीं आया कोई रिस्पॉन्स नहीं आया इसके लिए व्हाटएवर मैनेजमेंट फीस दैट फेडरेशन हैज टेकन सो फार दैट शुड बी रिफंडेड टू ईच ऑफ द अटेंडेंट बिकॉज मैं At this moment. So what is your end of this project and your daily market? You are actually being very safe, sir. No. Okay, so how many of us agree with this solution? No. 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 No.
और अभी किसी ने तो पूछा था कि हम उसको पावर सप्लाई में कैसे करेंगे, उसका पोजीशन नहीं है और एग्जाम्पल लाइट चलेगी लेकिन डीजे आकर वहाँ पे अपने कॉमन एरिया में चल रहा है लगा दिया सप्लाई कैसा करेंगे, उसका सोल्यूशन अभी भी नहीं है। फिर वो डीजे आकर हमारे आंगन में रहकर कोई मतलब नहीं है ना, फिर दैट इज नो यूज। कल मॉर्निंग से आप काम करोगे उसके ऊपर, वो पूछ रहे हो लोग कि कल मॉर्निंग से तो काम होगा क्या कि घर के अंदर लाइट निशान समझ में आ गया ना सवाल क्या? डीजी मशीन आ गई है, 200 केवी का डीजी मशीन लाकर रख दिया सर, मशीन लाके रख दिया, सही बात है आपने सही। आप पावर कैसे सर, पावर कैसे देंगे, वो डीजी की कैपेसिटी है सर। सर आप तो कैपेसिटी वाला ही लाओगे ना, वरना क्यों लाओगे? उसमें टाइम फ्रेम क्या है, डीजीएम का लिया ट्रेन तो चालू हो जाएगा। कनेक्शन सोल्यूशन एक आया, काफी बहुत देर से बैठ रहे, एक सोल्यूशन आया कि हमने क्या 8 दिन के लिए एक ट्रेन पर डीजी मंगाया, ठीक है, लेकिन लगाकर क्या करोगे जब आपको यही पता नहीं कि आप कितने कैपेसिटी का मंगाओगे, वो कैपेसिटी आप फ्लैट के अंदर कैसी दोगे, यही आपके पास सोल्यूशन है तो आप रेंट पर मंगाओगे क्या? 2000 कैपेसिटी का लगाओगे, 4000 कैपेसिटी का लगाओगे आप? नहीं नहीं नहीं, 6 घंटे से हम लोग यहाँ बैठे, हमें कैपेसिटी नहीं प्लान कर सके। रुको एक मिनट, मैं आपको कैपेसिटी वैभव वैभव ने कैलकुलेशन कर दिखाया था, दिखाओ सबके सामने, मालूम नहीं जाता वो बंदा कि एक नॉन इलेक्ट्रिकल बंदा के कैपेसिटी प्लानिंग कर सकते हैं वो आप पे भी डिपेंड रहता है ना सर, आप क्या यूज कर रहे हैं, कनेक्ट कैसे करोगे यार? कनेक्ट हुई तो बताया ना सर, सबस्टेशन से एमएससीबी का कनेक्शन निकाल लूंगा, ब्रेकर के कनेक्शन वो डायरेक्ट करके वो मीटर का कनेक्ट कर दूंगा। अभी समझो रहा हूं मीटर लाइट पावर चले गई, आपका डीजे आ गया, आप पावर दे दीजिए उसको, सब टाइम लगता है 3 घंटे तो मतलब कनेक्शन करने के लिए हर बार 3 घंटे पूरे कनेक्शन निकालना पड़ेगा, फिर से लगाना, मीटर के इंडिविजुअल कनेक्शन निकालना पड़ेगा, नहीं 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 सबस्टेशन मीटर का तो निकाल ही नहीं सकते, सबस्टेशन पे ही अलग सबस्टेशन पे अलग कनेक्शन निकालने में 3 कनेक्शन नहीं 4 फीडर है सर, 4 फीडर का कनेक्शन निकालने के लिए इस पर एमएसबी बायलॉ देती है अलाउड और नॉट, बिकॉज़ नहीं तो फिर आपके लिए भी तकलीफ हो जाएगी। नहीं नहीं सर, वही चीज के लिए सर ने पॉइंट डाला था, थ्रू कैसे होगा यार जो सोल्यूशन गावड़े जी ने बोला था कि जो आपका कॉमन इलेक्ट्रिसिटी का पॉइंट है वहाँ से वायर विल बी गिवन इधर टू इन्वर्टर, जिसका इन्वर्टर नहीं है उसको एक फैन एक लाइट एक स्विच चलेगा, अगर सच काइंड ऑफ प्रोविजन देन हैव टू स्टार्ट वर्क फ्रॉम टुमारो। अरे अगर वो 2 घंटे में टाइम मान के चले तो 500 फ्लैट का मतलब होता है 1000 घंटे, यहाँ पर 1000 फ्लैट है मतलब 2000 घंटे, 10000 घंटे, 10000 घंटे का मतलब 1.5 साल। कहाँ जा रहे हैं हम? What are we talking of? रिसेशन बोलो क्या बात कर रहे हैं हम? निशान को पूछता कितना टाइम लगेगा अगर मैं ये बिल्डिंग करता कॉमन में से देने के लिए, तो आपको कितना टाइम लगेगा? चलो एक ही बिल्डिंग लेता हूँ मैं, वन प्रीमियर की एक बिल्डिंग लेते हैं 94 फ्लैट से, 94 फ्लैट का आपको काम करने के लिए कितना टाइम लगेगा? उसका सिर्फ कॉमन का एक पॉइंट वहाँ से निकाल कर पाएंगे, एक लाइट वन देने में मुझे कम से कम 1 या 1.5 दिन लगे। सर मल्टीपल लोग काम कर सकते हैं ना ये चीज के लिए, मल्टीपल लोग की बात कर रहा हूँ मैं, 2 लोगों के लिए 100 आवर्स नहीं बोल रहा हूँ सर, मैं भी 20 और 25 की बात कर रहा हूँ ना, मतलब 3000 भी रहेंगे तो 16 घंटे में वो कर लेंगे, उनकी कैपेबिलिटी है। आई एम टॉकिंग अबाउट सिंगल मल्टीपल लोग होंगे, आई एम टॉकिंग अबाउट सिंगल व्हील पे नहीं जाते अभी, देखो ऐसा तो नहीं है कि ऑन ऑफ कर दिया और चालू हो जाएगा, उसको अपने को उतना टाइम तो देना पड़ेगा, अगर वहाँ से अगर इन्वर्टर आता है उसके बाद में अगर वो कुछ काम कर रहे हैं तो हमें भी उतना टाइम, हम 4 दिन चुपचाप बैठे थे, हमें और 10 घंटे बैठने में प्रॉब्लम नहीं है अगर सोल्यूशन मिल रहा है, करेक्ट, अगर सोल्यूशन नहीं मिल रहा है तो हमें यहाँ बैठने में फायदा है, ठीक है सर, अगर सोल्यूशन नहीं मिलता है तो फिर हम घर में जाके बैठेंगे तो अच्छा।
वो एटलीस्ट कुछ तो ट्राई तो कर रहे हैं सॉल्यूशन के लिए आए अपन यहां वी आर नॉट हियर टू एटलीस्ट वानी साहब ने बोला है कि जनसेट आके बैठेगा उसके ऊपर काम चालू होगा किसी को एक घंटे में मिलेगी किसी को दो घंटे में लाइट मिलेगी सप्लाई रिज्यूम होने में ये इंटरेस्ट है कितना टाइम लगेगा दे विल मैनेज एंड दे विल मैनेज पैरेलल ऑपरेशन पैरेलल मैन ऑपरेशन तो थोड़ा समय कम लग सकता है उसमें लेकिन आज ही बोलेंगे इतना समय लगेगा इतना कैलकुलेशन परफेक्ट दो घंटा तीस तीस मिनट ये कैलकुलेशन कोई प्रैक्टिस दे नहीं सकता यस यस होम्स का सबसे पुराना खिलाड़ी हूँ With due respect to our come on here. सुबह आप नहीं थे शायद आपने मिस किया या हमने कम्युनिकेट ठीक से नहीं किया भाई पहले जान लो कौन बैठा है क्या है उसके बारे में वाणी जी है यहाँ पर पिछले मैं ये चेयर उधर से ले लूँ क्या एजुकेटेड आदमी उसको पता होना चाहिए कैसे बात करने का ओके ये वाणी सर है ये अरे समझना चाहिए आपको उनको लगा आप केसरियल से हो सबसे पहली इम्पोर्टेंट बात एक मिनट सर रिस्पेक्ट यार गाइस इम्पोर्टेंट बात ये है हम यहाँ का पर्सन होते हैं सॉल्यूशन निकालने आए हैं तुम इससे बात करो जी सर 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 लेकिन फिर भी सर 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 लेट्स नॉट डिविएट सर लेट्स नॉट डिविएट गाइस एक मिनट गाइस गाइस यहाँ सब रिस्पेक्टेड लोग हैं एक मिनट प्लीज हेलो सर हाँ सर एक मिनट पहले इंट्रोडक्शन कर दो कौन क्या है यहाँ से भी इशू हो जाएगा अबे कंटिन्यू मैं एक बार इंट्रोड्यूस करा देता हूँ उसका करो पहले और तुमको भी बताता है और समझेंगे मेरे को भी कुछ सुझाव दो ओके आई एम माय नेम इज अभय सिंह I am the president of IV Apartments and Village Association. Okay, this is Mr. Akesh Agarwal. Yes, I stay here. I stay okay. here only. I am one of the first buyers. Akesh ji hai. Aur yahan par sare log jo hai mostly 99% yahi ke rehne wale hain. To please do not question the integrity. Haan, second level, ye wali ji, aap ek minute rakhiye. Let's people see your face. This is Mr. Wani. Wani sir, हमारे लिए पूज्य के पूज्य हैं हमसे बहुत सीनियर हैं यहाँ पर प्रोफेसर हैं और उमंग होम्स के रहने वाले हैं और पिछले 4 साल से यहीं रह रहे हैं हम लोगों ने साथ मिलकर बहुत फेस किया है हम लोग करीब 4 साल से यहाँ साथ हैं और ये अपने तो he stays here only and we have been seeing this project grow. आप करांडेकर जी हैं he is the chief engineer of this project, rather CNC of this IV state. So anything and everything is done by with his signatures only. So please let us have the due respect and maintain the decorum. We are looking for a solution, not being personal about anybody, not getting personal about anybody. And he is also not losing any temperament. He is very cool. So please hum bhi unko aise hi respect de to acha rahe. Correct. Thank you very much. This is expected from everybody. थैंक यू तो वही करते हैं ना जो जिन्होंने जो सोल्यूशन दिया है कि डीजी लेके आते हैं डीजी लेके आने के बाद में साथ साथ ये काम करेंगे किस तरह से कनेक्शन देना है हर घर में उसके लिए क्या टाइम लगता है कितने रिसोर्सेज आपको चाहिए अगर 10 रिसोर्सेज से काम कम गिर रहा है तो 20 करो और वो आपको इमिडिएटली करना पड़ेगा एक्शन पॉइंट है वो लेटर पे हम और अभी लेटर पे और वो मेल डाल रहे हैं फेडरेशन के बाकी और कुछ पूछना है इसके अलावा कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए हां हां प्लीज रेज योर हैंड अबे सर आप सिलेक्ट कर प्लीज आस्क वन बाय वन so that everybody is able to hear you select who will ask okay otherwise yes jensen tab kharab ho gaya hai uska tel khatam ho gaya hai uska turn around time kitna hai uska uska resolution kitni der mein milega wo solution jo log yahan par on site rahenge unko hi monitor karna hai और वही लोग कोऑर्डिनेट करेंगे और निगोशिएट करेंगे ठीक है ना जैसे हम अपने जनरेटर के लिए मंगाते हैं तेल उसी हिसाब से उसको मॉनिटर करेंगे और उसी हिसाब से क्योंकि ऑपरेशंस के लिए हम इनको रात के 12 बजे इनके घर से ऑफिस से नहीं बुला सकते ठीक है ना लेट अस बी फेयर टू एवरीथिंग
it is in our premises for our comfort, for our safety. So we will handle the monitoring and. Uska process already hai. Uska process already hai na. It's already there. So now on the connection part. So what we have decided finally is it the inverter thing or light and bulb? Both. Light and fan. Hey, light bulb. Right now it will come through. Common point. Feeder point. Feeder point. Yeah. Sab chalega. Right now it will be done. Main bata deta hu. Abhi jo subah hum log discuss kar rahe the ki what will happen. Once the generator gets into the premises, they will remove the feeder connection from MSEB and put DG supply, start the source of supply from DG. And that will automatically supply lights to every flat. And this will go to your, via your energy meter. Yeah, but see, we have to take care. We should not operate each and every instrument. Absolutely. Yeah, that we have to take care. Otherwise, basically AC and boiler. One phase. Yeah. I think we will work with only single phase. Single phase connection. Guys. One question is coming from Ravi. Okay, so we will not have any more questions on the team. We will not have any questions on the team. Let us start with the let's connect to our next point. ये तो हो गया डीसी सप्लाई रेंट का. अब आप अगले पॉइंट अबे सर हम उसको इन्वर्टर पे क्यों नहीं कर रहे, कुछ चेंज क्यों कर रहे हैं अभी, क्योंकि वो ज्यादा फोकल है. आगे चल के कंसल्टेंट आएगा. अच्छा अगर आया तो दैट विल अगेन बी फॉलो दैट, ठीक है ना. बट राइट नाउ वी कांट टेक दैट, क्योंकि अभी वो इमीडिएट हो जाएगा. आप लोग जनरेटर लगाए वो ऑटोमेटिक चालू. अभी वो इंडिकेटर फ्लैग में वायरिंग करने टाइम लगेगा. ओके, सो सर हां बस अब आप फाइनली आप बता दो पॉइंट, तीन पॉइंट और हैं, आप लोग ध्यान से सुन ले. नो मोर क्वेश्चन. हां क्वेश्चंस प्लीज ना पूछे. ये सारे पॉइंट सर एक बार पढ़िए. पावर बैकअप बाय प्रोवाइडिंग कनेक्शन फ्रॉम वागोली बैक फीडर. डीजल एक्सपेंसेस फॉर अपार्टमेंट एसोसिएशन फॉर लास्ट फोर डेज विल बी बॉर्न बाय करोला रियलिटी लिमिटेड. करोला रियलिटी लिमिटेड कैन नॉट डिडक्ट दिस एक्सपेंसेस फ्रॉम फेडरेशन और अपार्टमेंट एसोसिएशन. एंड फोर्थ वन रिगार्डिंग प्रोविजन फॉर परमानेंट पावर बैकअप बाय परचेसिंग ऑब्लिक रेंटिंग डीजी फॉर ईच यूनिट. This cost would be borne by Karola Realty Limited fuel and maintenance subject to MSEDCL approvals in consultation with Karola Realty Limited appointment consultant, and we will come back by coming Tuesday end of the day, that is 20th September 2016. Anything else? Ek do point main aur lunga bas. I think we earlier mentioned about the penalty clause which has been removed. What we are deciding on the penalty clause? सर नॉट जस्ट अ सिंपल रिक्वेस्ट, आप भी मेरी कंपनी में कल को आएंगे, आपके बेटे को भी काम होगा, ट्रस्ट मी मैं कोई पेनल्टी नहीं लूंगा. बोलो भाई एक काम कर 72 घंटे बाद तब बात कर. आप बोलेंगे नहीं है 24 घंटे का टाइट है. मैं बोलूंगा सॉरी मेरे पास टाइम नहीं है 72 घंटे का. आप डॉक्टर के पास जाते हैं, आप बोलते हैं 1 घंटे का क्यों है, मेरे को अपॉइंटमेंट नंबर दो, देन यू मूव आउट ऑफ 24 आवर्स. अगर बोलते डॉक्टर 24 घंटे के बाद, व्हाट वुड बी योर रिएक्शन? एक सिंपल क्वेश्चन है, बहुत फेयर. इसीलिए अगर आप सर एक बात ना, मैं आपको पेनल्टी क्लॉज नहीं बने. एक मिनट सुनिए. एज अ अपार्टमेंट रेजिडेंट मैं आपको मेल नहीं कर रहा, ये गवर्निंग बॉडी जो अभी मैनेज कर रही है वो आपको मेल कर रहे हैं. मैं ये नहीं कहता कि हर रेजिडेंट को आप रिप्लाई करो, बट ए गवर्निंग बॉडी जो रिप्लाई मांगती है दे आर एंटाइटल्ड टू. अगर उनको भी रिप्लाई नहीं करा, व्हाट इज द पेनल्टी क्लॉज टू दैट? मुझे क्या लगता है इसमें, हम जो पेनल्टी क्लॉज का बोल रहे हैं ना, अगर ट्यूजडे तक इनका कुछ परमानेंट सोल्यूशन नहीं मिलता है तो हमें उसके ऊपर सोचना चाहिए. ये मेरा एक सोचना है, बाकी लोग आप डिसाइड कर सकते हैं. हाँ एक पॉइंट आ रहा है उधर से. हाँ प्लीज गाइस लिसन टू हिम. हाँ क्योंकि पेनल्टी में आपको 1 लाख रुपए बिल भी गए, सुन लो सोल्यूशन नहीं मिलेगा
आपको एक करोड़ का अगर वो बाय डिफॉल्ट लो यार पेनल्टी क्लॉज बट वी थिंक ऑन दैट आल्सो हां नहीं ठीक है मैं बता रहा हूं मैं लेट अस पार्क अगर परमानेंट लेट अस पार्क दैट इशू फॉर ट्यूसडे लेट अस पार्क दैट इशू फॉर ट्यूसडे ओके लेट अस पार्क दैट इशू फॉर ट्यूसडे थैंक यू ठीक है वी आर पार्किंग दिस इशू फॉर ट्यूसडे वो एक मेल डाल देंगे और अभी सर आप जो बोल रहे हैं ना कि ये आप एमएससीबी से डिस्कस करेंगे लाइक एमएससीबी एनर्जी दैट इज ओके आप एमएससीबी का परमिशन की बात कर रहे हैं यहां बाय चांस ट्यूसडे अगर आपको पता चलता है कि एमएससीबी इज नॉट अलाउइंग फॉर दिस तो लाइन ऑफ एक्शन क्या है इसलिए तो मैं ट्यूसडे बोल रहा हूं कि ऑप्शन वर्कआउट करने के बाद ही मालूम पड़ेगा तो मंडे और ट्यूसडे मुझे दो दिन देना पड़ेगा विल गो फॉर अल्टरनेट सॉल्यूशन वो है वायरिंग करना है क्या करना है दैट विल बी अल्टरनेट सॉल्यूशन सर वो पॉइंट इसमें नहीं अभी जो लीटर में मिल करने अभी आने तो वो एक चार पांच आने तो कंसल्टेंट से जो पॉइंट आएंगे उसको लिखेंगे ना पहले भाई एक वायरिंग करना है या कैसे करना है क्या करना है फिर मिल शुरू करेंगे तो अभी गाइस जो हमारा द ड्राफ्ट भी फाइनलाइज और 15 दिन के ड्राफ्ट और गेम जब तक शूट नहीं होता तब तक मैं 15-20 मिनट हम लोग और इंतजार करेंगे ड्राफ्ट और मेल आना चाहिए सबको सेफ ने मार एक मिनट गाइस कैन यू लिसन टू मी देखो इधर आ जाओ गाइस बड़ी गई वी नीड हाफ एन आवर फ्लैट फॉर द थिंग्स टू प्रोसीड ईमेल एंड ड्राफ्टेड लेटर बाय परचेस ऑब्लिक रेंटिंग डीजी फॉर ईच यूनिट दिस कॉस्ट विल बी बॉर्न बाय कोरोनाटी लिमिटेड फ्यूल एंड मेंटेनेंस सब्जेक्ट टू MSEDCL approvals in consultation with Corolla Realty Limited appointed consultant and we will come back to the EOD Tuesday that is 20th September 2016. Fifth point that we have added now for temporary we will provide DG on rental basis for all association in case of failure of electricity in future. Whatever solution comes up. Purchase करो या कुछ भी करो फ्लैट के अंदर पावर चाहिए A feasible solution which is acceptable to all. Right, sir? Yes. Correct me if I'm wrong. Yeah. So let us thanks again. Thank you. Yeah. Thank you. And thank you all guys who have supported us. Thank you very much. We love you.